होंडा CG125 का इंजन धुआं दे रहा है और इसकी इंजन से बहुत बुरी आवाज़ आ रही है। ये आवाज़ किस चीज़ की है, कैम गियर को बगैर इंजन खोले किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं, इन सब के लिए आज की वीडियो है। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान, आपको क्लासिक होंडा चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। चलते हैं सीधा इंजन की आवाज़ सुने, धुआं भी देखिए। मोटू समोसे खाओ और शुरू हो जाओ। इस बाइक के अंदर ये दो मसले थे, इसको हमने वर्कशॉप में एडमिट कर लिया है। ये दो मसले थे, एक इस इंजन की इतनी ज़बरदस्त किस्म की बुरी आवाज़ आ रही है टक टक की, जो कि आप सुन रहे थे, और दूसरे नंबर पे ये धुआं जो है वो बहुत ज़बरदस्त धुआं दे रहा था। ये दो हल करने हैं आज की वीडियो में हमने, और इसको खोलते हैं। सलेंसर खोल लिया हमने, रिमूव कर लिया। सलेंसर रिमूव करने के बाद हेड खोलते हैं। ये टैपर्ड प्लेट खुल गई, टैपर्ड कवर खुल गया, टैपर्ड प्लेट को भी खोलते हैं। कार्बोरेटर को भी रिमूव करना पड़ेगा, इसको भी रिमूव कर लेते हैं। मैग्नेट रिमूव कर लें। टैपर्ड प्लेट जो है वो अपने रिमूव कर लेनी है एहतियात से। इसकी ये 4 बोल्ट होते हैं, आपने खोल लेने। 3 बोल्ट हैं इसके। अच्छा, कॉइल, चार्जिंग कॉइल आपने रिमूव कर लेनी है। ये पिस्टन हेड रिमूव हो गया, पिस्टन रिमूव कर लें। हेड और पिस्टन सिलेंडर की जो है वो अलग से वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वो मैंने वीडियो लंबी होने की गर्ज से जो है उसको शॉर्ट कर दिया है, वो उसकी अलग वीडियो कर दी है। ये आप उसकी जो आवाज़ थी, ये इसकी प्ले देखें, इतनी प्ले है इसके अंदर। ये घिस फिट गया है, डेप्रेशन हो चुकी है इसकी। पिन निकालें, पिन की हालत, ये इंजन बग़ैर आयल के चला है, यानी खुश्क चल के तो ये इस कदर गर्म हो गया कि पिन जो है उसका कलर चेंज हो गया है। और ये जो कैम गियर है इसका भी कलर चेंज हो चुका है ज़्यादा गर्म होने की वजह से। इसके अंदर आयल ख़त्म हो चुका, और आयल ख़त्म होने के बाद ये बाइक चलती रही और इस तरह से ये इसकी जो सूरत हाल है ख़राब हुई। तो ये कैम गरारी को जो है, जो छोटी गिरारी है, उसको निकालने के लिए आपने इस तरह से ये पुलर का जो चूड़ियों वाला हिस्सा है वो गियर के उस साइड पर रख लेना है, और इसको यूँ यहाँ पे आपने कोशिश करनी है कि एहतियात से आप उसको बिठा लें। उसको पकड़ के बिठा लिया। अब ये जो चूड़ियाँ हैं उसको हमने इस तरह से लगा लेना है उसके ऊपर। अब यहाँ ये साथ में चूँकि चूड़ियाँ भी घूम रही हैं पुलर के साथ, तो पुलर के साथ यूँ छोटे से पेचकस या किसी भी चीज़ से आपने चूड़ियाँ जो हैं, जो थ्रेड्स हैं, उनको आपने पकड़ लेना है। यूँ थोड़ा सा पकड़ेंगे तो वो टाइट हो जाएगी। टाइट उनको आपने खूब करना है ताकि ये स्लिप ना हो। अब थोड़ा सा टाइट करेंगे तो वो आप देखें इजीली गरारी जो है वो रिमूव हो चुकी है। इसकी हालत भी आप देख सकते हैं कि कलर जो है उसका बिल्कुल चेंज हो चुका है। ये बिल्कुल गर्मी की वजह से हुआ है, बग़ैर ऑयल के चलने की वजह से हुआ है। यहाँ अब जो है अब हमने चूँकि कैम गियर्स चेंज करना है, तो कैम गियर चेंज करने के लिए हमने उसको पुलर को निकाल के अब पुशर जो है वो पुश करने के लिए डाल दिया है। तो ये जो टाइमिंग है, ये सबसे पहले आपने यहाँ पे टाइमिंग कर लेनी है। इसकी गियर की जो टाइमिंग है वो लाजमी है। कैम गियर के ऊपर हमने एक छोटी सी कैम गियर जो पुराना था वो रखा एहतियातन, ताकि उसके आगे जो थ्रेड्स हैं वो ख़राब ना हों। इसको हमने टेपर किया हुआ है, यानी किनारे इसके जो है ना ग्राइंड किए हुए हैं, ताकि आगे उसके ऊपर प्रेशर न डाले। ये अब टाइमिंग आपने जो है एक बार जब लग गया, थोड़ा सा टाइट करने के बाद आपने टाइमिंग दोबारा चेक करनी है। टाइमिंग दोबारा चेक करने के बाद फिर आपने उसको दोबारा से टाइट कर देना है, ज़बरदस्त अपनी जगह पे फिट कर देना है। अब यहाँ आप टाइमिंग देख सकते हैं उसकी। ये जो टेपर गरारी है, गियर है, हमने उसको दोबारा रखा, और अब इसको जो है आपने खूब टाइट कर लेना है, अपनी जगह पे मजबूती से बिठा लेना है कैम गियर को।
अब अपना पुशर जो है वापस रिमूव कर ले। ये गिरारी आप देख सकते हैं हमने। अच्छा, इसके ऊपर जो लाइट पड़ रही है, यहाँ पे टाइमिंग आप बिल्कुल जो है परफेक्ट है। यहाँ पे हमने इसको ग्रिड लाइन ऑन की हुई थी, तो इसको लाइट जो है आप बिल्कुल ग्रिड लाइन और टाइमिंग के बिल्कुल बराबर है। अब नया कैम गियर जब आप फिट कर रहे हैं तो आपने इसको यूँ पहले से इसकी टाइमिंग जो है फिट कर लेनी है। सामने आप देख सकते हैं जो टाइमिंग का निशान है ऊपर और नीचे दोनों एक हैं। यहाँ पे भी आप देखें कि टाइमिंग के जो निशानात हैं ऊपर रोशनी ज़्यादा है। अच्छा, कैम गियर को आप लगाने से पहले जब आप उसको लगा लेंगे, पिन मुकम्मल फिट करने से पहले आप बग़ैर वाशल के बग़ैर सील के आपने उसको पिन लगा लेनी है, ताकि उसकी आप ऑथेंटिकेशन चेक कर सकें कि वो बिल्कुल ठीक है। जब वो ठीक है तो आपने उसको सील लगा के तो एक ही बार में फिट कर देना है। यूँ ये फिट हुआ। अब इसको आपने प्यार से प्रेस कर देना है। ये प्रेस हो गया। अब इसकी प्ले देखें, इसके अंदर से किसी किस्म की कोई प्ले नहीं है, बिल्कुल फिट हो गया। अब इसके ऊपर आपने बैलेंसर जो है वापस लगा लेना है। बैलेंसर को भी आपने लगा कर बड़े एहतियात से धीरे धीरे टाइट करना है। एकदम से बोल्ट टाइट करके आप अगर ये समझें कि बोल्ट टाइट करने से बैलेंसर बैठ जाएगा, तो इस तरह से बैलेंसर ख़राब होगा, टूट जाएगा। तो आपने इसको एहतियात से थोड़ा सा बोल्ट टाइट करना है और थोड़ा सा आपने साथ में बैलेंसर को पुश करना है। यूँ आप इस तरह से पुश करते जाएंगे और साथ में टाइट करते जाएंगे। अब मैग्नेट कॉइल की जो प्लेट है उसको साफ करके तो उसके ऊपर भी आपने सील जो है वो ऑयल सील चेंज कर लेनी है। ये सीलें आपने सारी चेंज कर लेनी है, नई डाल लेनी है। यहाँ पे छोटा सा पुशर के लिए स्प्रिंग है, वो लगा लें। जब भी नई चीज़ आप इंस्टॉल करें तो उसके ऊपर ऑयलिंग मस्ट है। यूँ आप इसको मैग्नेट प्लेट को रख के तो इसके अपने बोल्ट टाइट कर देने हैं। वेरी नाइस, ये ज़बरदस्त हो गया, टाइट हो चुका। अब मैग्नेट को वापस अपनी जगह पे इंस्टॉल कर लीजिए। मैग्नेट इंस्टॉलेशन में जो है आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, ख्याल रखना है कि कॉइल जो है वो किसी तरह से डैमेज ना हो। चूँकि ये तमाम पुर्ज़ाजात पार्ट्स नए लगे हैं तो इनके ऊपर ऑयलिंग ज़रूरी है। हेड सिलेंडर जो है, सिलेंडर बिल्कुल हम तैयार कर चुके हैं। सिलेंडर तैयारी की जो रिमूवल और इंस्टॉलेशन जो है वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप देख सकते हैं। तो अब सिलेंडर हम दोबारा इंस्टॉल करते हैं। ये पिन आपने एहतियात से यूँ जो है वो लगा लेनी है। इसका लॉक जो है पिस्टन पिन का लॉक। रॉकर का आपने ख्याल रखना है यहाँ पे कि बिल्कुल अपनी जगह पे इस तरह से आराम से जाके बैठ जाएं। यहाँ पे अब पिस्टन की जो सूरत हाल है आप देख सकते हैं। यहाँ जब सिलेंडर इंस्टॉल करते हैं तो यहाँ पे लोग सिलिकॉन या किसी भी चीज़ का इंतहाई ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो आप सिर्फ जर्मन जैन इस्तेमाल करें और सिलिकॉन वगैरह की ज़रूरत नहीं रहती है। डावल का आपने जो है, चूँकि ऑयल ब्रिज होती हैं तो डावल का आपने ख्याल रखना है, डावल लाजमी इंस्टॉल करनी है। हेड की भी जो है बाकायदा से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वो हमने अलग कर ली है ताकि वीडियो लंबी ना हो, आसानी से काम हो सके। तो आपने हेड इंस्टॉल कर लिया। हेड इंस्टॉल करने के बाद आपने इसके ऊपर टैपट कवर लगा लेना है। टैपट और हेड और टैपट एडजस्टमेंट की जो वीडियो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। प्लग को आपने साफ करके दोबारा इंस्टॉल कर लेना है। अब साइलेंसर वापस लगाते हैं। साइलेंसर जब भी खुल जाए तो आपने इसकी जो कॉलर है, सील है, इसको आपने चेंज कर लेना है ताकि आपकी साइलेंसर की आवाज़ जो है वो फटे ना, यहाँ से लीकेज ना हो। साइलेंसर कड़े जो हैं वो लगा के तो आप उसको कड़ा लगा के टाइट कर लीजिए। ये टाइट हो गए जी, बिल्कुल यस हो गए। अब साइलेंसर लग गया। एक्सल का बोल्ट टाइट कर दें। अब कार्बोरेटर जो है उसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। ये कार्बोरेटर इंस्टॉलेशन आ चुकी। कार्बोरेटर इंस्टॉल हो गया। यहाँ इसकी जो आपने पिन है
ये जो पिस्टन है, इस तरह से आपने छोटा सुराख बाहर जो एडजस्टमेंट मिक्सचर की तरफ रख के तो आपने इसको टाइट कर लेना है। यहाँ पे मिस्टेक नहीं करनी। अब बाइक बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब दोबारा धुआं और आवाज़ चेक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें और अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिए। चैनल की सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं और किसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।